दोस्तों हम लोग जंगल में जाते हैं या सुनसान जगह पर, वहाँ पर तरह तरह की आवाज़ें आती हैं जिससे थोड़ा डर सा लगता है। वो आवाज़ें किसकी आती हैं आप इस वीडियो में समझ जाएंगे। बहुत ध्यान से वीडियो सुनना और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना और कमेंट ज़रूर करना। ये पक्षी आवाज़ निकालता है इस तरीके से जिससे हम लोग डर जाते हैं। देखिए किस तरीके की आवाज़ निकालता है ये। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें।